Hi everyone, I hope you are all fine. Please watch this video completely. जी मैं हूं सैयद माधुर रहमान शिराजी। आज हम सफ़र कर रहे थे हिलना का, तो हमारे अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ ऐसा हुआ है कि हमारा जो टायर है वो देखें आप बिल्कुल पंचर हो चुका है। हमारे पास कोई भी तजर्बाकार जो है ड्राइवर नहीं है, और ये तमीज़ भाई हैं जो कि एक अच्छे रिपोर्टर भी हैं, तो इनसे बात करते हैं कैसा इससे पहले जो ट्रिप रहा है वो कैसा रहा। First of all, I thank you, Hamad Buhari Sahab, Hamad Shiraz Sahab. So we have together trip on Hillam waterfall. So we feel wonderful because this place is very beauty, and this is the trees and the water and other things are very amazing. It's a new thing for us and a new bring for us, and so that's I was feeling relaxed. वाह, मेरे भाई की अंग्रेजी चेक कर सकते हैं आप। कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको इंग्लिश की समझ आई है या नहीं आई है। मुझे तो बिल्कुल नहीं आई है, लेकिन मेरे भाई ने कोशिश की है जी। इसके लिए तो बिल्कुल ताद होनी चाहिए कमेंट सेक्शन में। तो आप बताएं आप किस तरह टायर सेट होगा। जी, टायर को सेट करने के लिए हमें एक अच्छे कैलेंडर की ज़रूरत होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मज़दर शेख साहब भी मौजूद हैं और इसके साथ 2-3 बंदे और मौजूद हैं, बल्कि यहाँ पर पहुँच चुके हैं हमारे बहुत ही अहम कारीगर भी पहुँच चुके हैं, तो वो अभी हमें टायर ठीक करके देंगे। तो बहुत शुक्रिया। जिस तरह आपने देखे हैं सवाल कुछ किए हैं हमने तमीज़ के साथ और उसने फ़नी जवाब दिए, तो इंशाल्लाह अल्लाह नेकबान।